है ना। कौन सा साइड जाता है आपका? पूरा लेफ्ट साइड जाता है ना, उल्टे तरफ का। गर्दन का पूरा ऐसा अर्च बन रहा है, ये पूरी ये मांसपेशियां की सख्त हो रही हैं ये। लंबी सांस लो, बाहर करो, बस। बस ठीक है, रिलैक्स। गर्दन ढीली छोड़ना है ना। वन, ढीला छोड़ दो गर्दन, बस। ढीला छोड़ दे, बस। ढीला, बस। एक, अब इसको भी ढीला करो, बस।